इस कहानी को एक बार जरूर सुनना, बहुत ही मुश्किल से मिली है। एक दिन एक माँ ने अपने बेटे से पूछा, रात को क्या क्या खाएगा आज? मैंने कहा, मूड नहीं है माँ, बाहर से ऑर्डर कर लूंगा। माँ चुप रही, लेकिन कुछ कह नहीं सकी। सुबह जब उठा, रसोई में माँ नहीं थी। टेबल पर रखा था गरम पराठा, अचार और एक चिट्ठी। लिखा था, बेटा आज तेरे लिए आखिरी बार खाना बनाया है, जा रही हूँ बाबा के पास। मेरी दुनिया वहीं रुक गई। माँ अब इस दुनिया में नहीं थी। मैं सोचता रहा, क्यों नहीं खा लिया उस रात माँ के हाथ से? क्यों नहीं बैठा बस 5 मिनट उसके पास? उसने पूरी जिंदगी सिर्फ मेरा इंतजार किया और मैं बस बिजी रहा। माँ कभी नहीं कहती कि वो उदास है, लेकिन उसकी चुप्पी चीख होती है। अगर आज भी तुम्हारी माँ जिंदा है तो बस एक बार उसके साथ बैठकर खाना खा लो, क्योंकि एक दिन वो थाली भी खाली रह जाएगी और दिल भी। और हम दोस्तों, सेलिब्रिटी को तो सब लाइक करते हैं। चलो आज देखते हैं कौन अपने माँ के लिए वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करते हैं।